हाय गाइस, आज हम बनाएंगे AN-32 एंड यू आर वाचिंग ग्रेविटी फ्लाइंग इंडिया। और इस AN-32 एयरक्राफ्ट को बनाने के लिए हमारे पास अवेलेबल है एक वुडन शीट। बनाने के लिए आपको टोटल 33 पार्ट्स किट के अंदर मिलेंगे, जिसमें से एयरक्राफ्ट बनाने के लिए यूज होंगे 30 पार्ट्स और 2 पार्ट आपको मिलेंगे एयरक्राफ्ट नेम AN-32 स्टैंड असेंबली लाइक दिस एंड एक कॉम्प्लीमेंट्री की चेन। सबसे पहले हम एयरक्राफ्ट की छोटी छोटी असेंबलीज बनाएंगे जो कि एयरक्राफ्ट के मेन स्ट्रक्चर में फिट होगी। अब हम बनाएंगे प्रोपेलर असेंबली और इस असेंबली को बनाने के लिए हमारे पास टोटल 14 पार्ट्स अवेलेबल है। हमारी दोनों ही प्रोपेलर असेंबली रेडी है। नाउ नेक्स्ट स्टेप इज फ्यूजलाज असेंबली। तो अब हम फ्यूजलाज असेंबली बनाना स्टार्ट करते हैं।